बोलो कमलेश भाई, क्या प्रॉब्लम है? अभी नी का इशू है, ठीक है। नी पेन हो रही है और साइकिलिंग के बाद पूरा लेग मेरा वाइब्रेशन हो रहा है। यहाँ पे वेट गिरा तो भी शोल्डर का थोड़ा सा इशू है। शोल्डर मतलब दर्द कैसा करता है? नॉर्मली दर्द कर रहा है, मतलब मॉर्निंग में कुछ सुबह। काम किए तो दर्द करता है? नहीं, ऐसा नहीं है, ऐसा हल्का सा दर्द होता है काम के बाद भी, उसके पहले भी, ठीक है। और नी का? नी का तो सीढ़ी से गिर गया था, उसका थोड़ा इशू है और यहाँ पे शायद जर्ब भी आ रहा है। अच्छा। साइकिलिंग के टाइम मेरे को ज़्यादा पेन होता है। और कुछ प्रॉब्लम? और एक बार सोने के बाद है ना, मेरा पूरा गर्दन एकदम उकड़ जाता है, ऐसे मुंडी हम मूव नहीं कर सकते हैं। ठीक है, सो जाओ आप, सो जाओ। गर्दन पूरी ढीली छोड़ दो और अच्छे से सांस लेना। छोड़ो। मसल्स ना पूरे टाइट है, बिल्कुल ढीला ढीला रखो। छोड़ो। अब थोड़े से ढीले लग रहे हैं। सोते समय ना तकिया थोड़ा सा अच्छा लेने का, जैसे सॉफ्ट जो रहते हैं ना वो। अब एडजस्ट करेंगे, लंबी लंबी सांसें लेते रहना। मैं जब बोलूँ सांस लो तो सांस लेना है, और जब बोलूँ सांस छोड़ दो तो सब सांस छोड़ देने का, है ना। सांस लो, छोड़ दो, जब सांस लो तब मेरे को सुनाई देगा ऐसा लेना है ना। सांस लो, छोड़ दो, अब देखते हैं टाइटनेस। थोड़ा ना नेक की स्ट्रेचिंग करते जाने का, है ना। एक लंबी सांस लेना, छोड़ना, एक लंबी सांस लेना, छोड़ना। ओके, थोड़ा रिलैक्स रहो। कहाँ पे? यहाँ पे। ये एग्जैक्ट पॉइंट है। एग्जैक्ट पॉइंट ये वाला। दर्द से नीचे जाता है क्या? नहीं, अब इतने में रहता है, इतने ही पार्ट में रहता है। सांस लेना लंबी, वेरी फाइन, छोड़ दो। बस, ये हाथ रखना। थोड़ा सा सांस लेना, लंबे लंबे 2-3 बार लंबे लंबे सांस लो। कमलेश भाई, बैठने का काम ज़्यादा है क्या?
नेक्स्ट टाइम से क्या करना, दीवार को थोड़ा सा बिल्कुल बैक पे रख के बैठना, सपोर्ट पे। हाँ, क्योंकि कभी कभी क्या होता है कि पीछे वाला एरिया तो रहता कॉन्टैक्ट में, पर ऊपर वाला नहीं रहता है, तो तुम सामने चले जाते हो, तो उसके कारण क्या होता है कि थोड़ा यहाँ पे भी पेन आता है। तो हाँ आता है रात को, सपोर्ट के बिना बैठता हूँ ना, उसकी वजह से। ओके, कोई बात नहीं, लंबी सांस लेंगे, छोड़ दो, लंबी सांस लो, छोड़ दो, लंबी सांस लेना, छोड़ देना, लंबी सांस लेना, छोड़ दो, सांस ऐसे ही करना है। हाँ, स्ट्रेट, स्ट्रेट लाइन, पकड़ लो, हाँ, अच्छे से पकड़ना। ओके, आप लंबी सांस लेंगे अभी, छोड़ देंगे, लंबी लंबी सांस। ये देखो, आप अभी अगर देखोगे तो नॉर्मल रहने दो, अंगूठा के ऊपर देखो, थोड़ा डिफरेंस दिख रहा है क्या? कितना छोटा है, ये देखो कितना छोटा है। दिख रहा, आपको दिखा? दिखा आपको? चलो ठीक है, छोटा है। रिलैक्स, छोड़ देना, लंबी लंबी सांसें लेते रहना। फिर से लंबी लंबी सांसें लेते रहना। पीछे जाना, ओके, पीछे जाना। अब देखो अंगूठे आ गया, वैसे ही रहने देना स्ट्रेट। अब नी में कौन से नी में पेन है बताओ? लेफ्ट, ये वाले पेन कहाँ से आता है ये बताइए? यहाँ से नी में ही साइकिलिंग के टाइम यहाँ से, इन ऊपर साइड। ये नी कैप में पेन होता है क्या? हाँ नी कैप में। और ये इस साइड में या फिर इस साइड में? नहीं, अब पेन दे रहा है क्या? नहीं, ऐसा नहीं देता, साइकिलिंग के टाइम ज़्यादा देता है। मतलब साइकिल लाने के बाद में जब हाँ थोड़ा देर होता है तब देता है, नहीं तो नॉर्मली नहीं देता है। नॉर्मल नहीं देता है, क्योंकि लेफ्ट लेग में ऐसा है, राइट में ऐसा कुछ नहीं है इशू। ओके, ढीला छोड़ दो फिर।
लंबी सांस लेना, छोड़ देना, छोड़ देना, ढीला छोड़ देना, फिर छोड़ देना, ढीला ढीला ढीला। ओके, ठीक है, कैसा लगा? अब इसमें थोड़ा सा पेन देगा, पर मतलब एडजस्ट हो जाएगा, है ना? छोड़ दो, ढीला छोड़ दो। पेन हो रहा है क्या? नहीं ना, लाइटली। ओके, ओके, एक और एडजस्टमेंट। पूरा ढीला रखना है ना, रिलैक्स एकदम। ओके, ज़्यादा पेन नहीं दे रहे हैं ना? एनी पेन नहीं ना? ओके, लंबी लंबी सांसें लेते रहना। नेक्स्ट एडजस्टमेंट फिर से। लंबी लंबी सांसें लेते रहो। लंबी सांस लेना, छोड़ देना, लंबी सांस लेना। एक मिनट, लंबी सांस लेना, छोड़ देना। लंबी सांस, जब ब्रीथ इन, ब्रीथ आउट। सांस लेते रहना अच्छे से। थोड़ी देर लंबी लंबी सांसें लो, है ना? उसके बाद देखते हैं। हाथ ढीला रखना, ढीला रखना। ठीक है, सांस लेना, छोड़ देना। ओके, वैसे लेना।
इधर भी ढीला ढीला। ओके, अब ना गर्दन पूरी मेरी हाथ में रख देना। सांस लेना लंबा, छोड़ देना। ओह शिट, छोड़ देना। ओके, ओह शिट, फाइन। फाइन है सब? अच्छा है। ओके, नेक्स्ट 1 मिनट। थोड़ी सी रोटेट। ओके, लंबी सांस लेना, छोड़ देना। फिर से रोटेट, लंबी सांस लेना, छोड़ देना। लंबी लंबी सांस, लंबी सांस एक, छोड़ देना। ओह, अब कैसा लग रहा है? अब कैसा लग रहा है? अच्छा, सब एकदम फ्री हो गया। फ्री लग रहा है? और ये करने पे स्टिफनेस या फिर ये करने पे स्टिफनेस कुछ? एकदम लाइट हो गया पूरा। नी देखो एक बार, देख लो कैसा लग रहा है, पहले से कैसा लग रहा है। I feel good. अच्छा, ठीक है, डन।